Today we are again here with our new class 10th experiment. In our last session we have performed electrolysis of water experiment. Today we are here to perform another chemistry experiment from chapter acid, bases and salt, that is Pope sound test for hydrogen gas. So to perform this experiment we have some instruments here. हमारे पास क्या क्या है, सबसे पहले मैंने इस एक्सपेरिमेंट को करने के लिए लिया है सोडियम हाइड्रोक्साइड के पैलेट्स को मैं यूज़ कर रहा हूँ। इसके अलावा मेरे पास दो बीकर है, इसमें मैंने एक में वाटर लिया है, करीब मैंने 200 ml के आसपास मैंने क्या रखा है, वाटर रखा है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं सोडियम हाइड्रोक्साइड लूँगा, इस पानी के अंदर मिक्स करूँगा तो ये सोल्यूशन तैयार हो जाएगा सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड को जब मैं सोडियम हाइड्रोक्साइड नेचर में बेस रहता है, और जैसा कि हमें पता है, हमने अपने थ्योरी सेशन में सीखा है, जब एक एसिड किसी भी मेटल के साथ रिएक्ट करता है या कोई बेस मेटल के साथ रिएक्ट करता है तो कोई सोल्ट बनता है रिएक्शन होने के बाद और हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है। बट प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि जो हाइड्रोजन गैस इस एक्सपेरिमेंट में रिलीज होगी, उस हाइड्रोजन गैस के पास ना तो कोई कलर होता है, ना ही उसकी कोई गंध आती है। इट डज नॉट हैव एनी कलर एंड डज नॉट हैव एनी ओडर। तो हमें क्या करना चाहिए, हाइड्रोजन गैस को परफॉर्म करने के लिए हम करते हैं बताइए पोप साउंड टेस्ट। कौन सा टेस्ट है? पोप साउंड टेस्ट। तो इसको करने के लिए जो चीज़ों की मुझे रिक्वायरमेंट है, मैंने एक बीकर लिया है, ये हमारे पास सोडियम हाइड्रोक्साइड सोल्ट है, थोड़ा सा मैंने बीकर में क्या लिया है, वाटर। तो पहले मैं क्या करूँगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड को वाटर में मिक्स करूँगा। इसके मिक्स होने से जो मेरा सोल्यूशन बनेगा वो बेस का सोल्यूशन होगा। और यहाँ पर मैंने एक चीज़ ली है, ये हमारे हर हाउस होल्ड में घर में मिल जाती है आसानी से, एल्यूमिनियम फॉइल। ये एल्यूमिनियम में एक मेटल होती है, तो जब ये बेस का सॉल्यूशन मेटल के साथ रिएक्ट करेगा, हमें क्या मिलेगा, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है, ये एल्यूमिनियम है, तो दोनों जब रिएक्ट करते हैं तो रिएक्ट करने पर हमें क्या मिलता है, एक सॉल्ट जिसका नाम है सोडियम एल्यूमिनेट। और जो गैस रिलीज होती है वो है हाइड्रोजन गैस। हम उसी हाइड्रोजन गैस को क्या करने वाले हैं, उसी हाइड्रोजन गैस के लिए टेस्ट करने वाले हैं, और वो टेस्ट जिसका नाम होता है पोप साउंड टेस्ट। हम हाइड्रोजन गैस जो इन दोनों की मिक्सिंग से, सोडियम हाइड्रोक्साइड प्लस मेटल, इन दोनों को मैं मिक्स करूँगा, जो वहाँ पर रिएक्शन होगी वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी, बहुत लार्ज अमाउंट में हीट निकलती है और उससे हमारा कंटेनर भी बहुत ज़्यादा क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, हीट हो जाएगा। फिर मैं क्या करूँगा, मेरे पास एक बैलून है, मैं उसको इस कंटेनर के माउथ पर रखूँगा, जिससे क्या हो जाएगा, जो हमारी हाइड्रोजन गैस यहाँ से रिलीज हो वो इस बैलून के अंदर क्या हो जाएगी, अंदर कंटेन हो जाएगी, इसके अंदर भर जाएगी। वो भरने के बाद, गैस फिल्ड होने के बाद इस बैलून में हम लास्ट में उसको कैंडल के पास लेके जाएंगे, और कैंडल के पास लेके जाने के बाद वहाँ पे आपको एक बड़ी तेज़ आवाज़ आएगी, जिसे हम बोलते हैं पोप साउंड टेस्ट। तो सबसे पहले मैं इस हाइड्रोक्साइड के सॉल्यूशन को इस कंटेनर के अंदर डाल रहा हूँ, इसको पोर कर लेते हैं। करीब अमाउंट में मैं 150 से 200 ml के पास इसको ले रहा हूँ। तो इतना हमने करीब 150 ml के आसपास सोडियम हाइड्रोक्साइड कंटेनर के अंदर रख लिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं इस समय इसका कोई भी फिक्स कलर नहीं है, ये ट्रांसपेरेंट ही आपको नज़र आ रहा है। लेकिन जब हम इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करेंगे, इसमें एल्यूमिनियम ऐड करेंगे, तो उस समय ये सोल्ट बन जाएगा, सोडियम एल्यूमिनेट, और इसका कलर ग्रे कलर का हो जाएगा एल्यूमिनियम के साथ रिएक्शन को करके। चलिए अब देखते हैं, मैं इसके अंदर ऐड कर देता हूँ हमारे एल्यूमिनियम की जो मेरे पास फॉइल है वो इसके अंदर मैं ऐड कर रहा हूँ। तो मैंने क्या कर दिया है, अभी ये जो सॉल्यूशन हमने तैयार किया है इसमें हमने डाल दी है सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड के अंदर हमने एल्यूमिनियम को कर दिया है ऐड, और आप देख सकते हैं कि अभी थोड़ी देर बाद इन दोनों के बीच में रिएक्शन स्टार्ट होगा और हमें मिलेगा अपनी हाइड्रोजन गैस, जिसको हम कैद करेंगे बैलून। इसके माउथ पर हमने बैलून रख दिया है, और नीचे इसमें आप देख सकते हैं रिएक्शन होनी शुरू हो चुकी है, और रिएक्शन की वजह से अब ये बैलून क्या होगा, इसको फिल्ड अप हो जाएगा। कौन सी गैस है इसके अंदर, हाइड्रोजन गैस इसके अंदर आ रही है। आप लोग देख सकते हैं ये हमारे बबल्स किस तरीके से यहाँ पे एक्सोथर्मिक रिएक्शन के बन रहे हैं, और ऑलमोस्ट जो एल्यूमिनियम हमने इसके अंदर डिजोल्व किया था वो सारा का सारा सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ मिक्स हो गया है, और जो हमारे यहाँ से हाइड्रोजन गैस रिलीज हुई थी वो इस बबल में क्या हो गई है, फिल्ड हो गई है। और ये जो सॉल्यूशन का कलर है ये कम्प्लीटली ग्रे कलर का हो चुका है। ग्रे कलर का मतलब ये अब
नया सोल्ट बन गया है जब हमारा बेस एल्यूमिनियम के साथ मेटल के साथ रिएक्ट कर रहा था। इस सोडियम का नाम है सोडियम, ये जो सोल्ट बना है इसका नाम है सोडियम एल्यूमिनेट, और जो यहाँ पर बैलून के अंदर जो गैस फिल्ड हो चुकी है वो है हाइड्रोजन गैस। और एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट यहाँ पे ये है, जो हमारा हाइड्रोजन गैस है, ये जो हमारे एटमॉस्फेयर में आसपास एयर है, इसके कंपैरिजन में ये वाली हाइड्रोजन गैस थोड़ी लाइट होती है, हल्की होती है। तो जैसे ही मैं इस बैलून को फिल करके यहाँ पे छोड़ूंगा तो आप देखेंगे नीचे से ये बैलून एकदम से ऊपर भागेगा, क्योंकि इसका वेट एज कम्पेयर टू हमारे एयर में, एटमॉस्फेयर में जो गैसेज है उसके कंपैरिजन में बहुत क्या हो चुका है, कम हो चुका है। तो अब मैं इसको यहाँ से निकाल रहा हूँ, क्योंकि इसके अंदर जो हाइड्रोजन गैस थी वो स्टोर हो चुकी है और एसिड सोल्ट हमें ऑलरेडी मिल चुका है। तो मैं इसको बड़ी सावधानी के साथ यहाँ से निकालने की कोशिश करता हूँ। हमने हाइड्रोजन गैस को बबल के अंदर क्या कर लिया है, स्टोर कर दिया है। ये अब दो अलग अलग चीज़ें, तो बेस की रिएक्शन हुई थी किसके साथ, हमारे एल्यूमिनियम के फॉइल के साथ, मेटल के साथ। तो ये हमें सोल्ट मिला है, सोडियम एल्यूमिनेट जिसे हम बोल रहे हैं, और यहाँ पर कौन सी गैस है बेटा, हाइड्रोजन गैस। इसी हाइड्रोजन के लिए हम टेस्ट करते हैं जिसका नाम है पोप-साउंड टेस्ट। अब इस हाइड्रोजन को जब मैं लेके जाऊँगा एक फ्लेमेबल कैंडल के पास, तो आप देखेंगे ये वाले जो बैलून है ये पोप-साउंड के साथ क्या होगा, ब्रस्ट होगा। तो ये हमने हाइड्रोजन गैस इस बैलून में फिल कर ली है और मैंने इसको एक थ्रेड के साथ बांध लिया है, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, हाइड्रोजन गैस जो हमारे एटमॉस्फेयर में एयर है उसके कंपैरिजन में बहुत हल्की होती है। तो अगर मैं इसको छोड़ूंगा तो ये ऊपर की तरफ एकदम से ब्लोन आउट हो जाएगा, इसलिए मैंने इसको थ्रेड के साथ बांध के रखा है। आपको दिखा देता हूँ, ये एक हमारे पास बैलून है, मैं इसको बिल्कुल नीचे लेके जा रहा हूँ ज़मीन के पास। यहाँ से अगर मैं इसको अब छोड़ूंगा ये ऊपर की तरफ आपको भागता हुआ नजर आएगा, क्योंकि हाइड्रोजन गैस बहुत ही लाइट है। ये देखिए, तो ये हमारा हाइड्रोजन गैस का एक्सपेरिमेंट है। और यहाँ पर इसकी हाइट थोड़ी सी नीचे से कम इसलिए ऊपर उठ पाया है, क्योंकि जब हमारा सोल्ट एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो रही थी, इसके अंदर थोड़ा पानी भी चला गया है साथ में, इसकी वजह से ये बहुत कम ऊपर ज़्यादा हाइट तक नहीं उठ पा रहा है। लेकिन अभी भी ये एज कम्पेयर टू एयर बहुत ही क्या है, हल्का है, ये आराम से ऊपर की तरफ क्या होता है, उठता है। तो अभी हम देखते हैं, इसके लिए अपना पोप-साउंड टेस्ट करते हैं। इसको हम एक कैंडल के पास लेके जाएंगे तो हमें क्या आनी चाहिए, एक पोप-साउंड। तो यही है हमारा रिएक्शन ऑफ बेसिस या एसिड विद मेटल्स। तो ये हमने अभी जो हमारा बैलून था जिसके अंदर हाइड्रोजन गैस थी, मैंने इसको एक हमारे पास लकड़ी है इस पर बांध लिया है, क्योंकि ये थोड़ी हाइड्रोजन इनफ्लेमेबल गैस है। तो आप जब इसको कैंडल के पास लेके जाएंगे, ये हमारा बैलून, तो इसको आपको थोड़ा सेफ डिस्टेंस पे ही रखना होगा। तो इसीलिए सेफ डिस्टेंस को मेंटेन करने के लिए मैंने इसको लकड़ी के साथ बांध लिया है। अब हम इसको कैंडल के पास लेके जा रहे हैं। तो आपने देखा कि एकदम से बड़ा तेज धमाका हुआ, इसे हम बोलते हैं पोप-साउंड टेस्ट फॉर हाइड्रोजन। थैंक यू वेरी मच।